हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर सौरभ भारद्वाज। आप जो ये मेडिसिन देख रहे हैं, जो ये कफ सिरप है, ये अभी की कंडीशन की सबसे बेस्ट मेडिसिन है। और ये कफ सिरप आपकी सूखी खांसी या गले में दर्द या कुछ भी ऐसा जिससे आपको गले रिलेटेड प्रॉब्लम लग रही है, या कोई आपका स्पूटम मतलब बलगम जमा हुआ है, ये सब उस चीज़ को बाहर निकाल देगा। ये कॉफ़ीज़ सिरप है और इसको थ्राइस अ डे आप ले सकते हैं खाना खाने के बाद।